हेलो स्टूडेंट्स, दिस इज़ अवर इंग्लिश क्लास। इस क्लास में मैं आपको आई वॉवल का साउंड पढ़ाऊंगी। जैसे मैंने आपको ए और ई वॉवल के साउंड पढ़ाए थे, अब मैं आपको आई वॉवल का साउंड पढ़ाऊंगी कि इसका साउंड क्या होता है और जब इसका यूज़ किसी स्पेलिंग में ये आता है तो इसको हम किस तरीके से रीड करेंगे, ये मैं आपको इस चैप्टर में बताऊंगी। तो सभी बच्चे चैप्टर 5 निकाल लेंगे जिसका नाम है साउंड्स ऑफ वॉवल आई, और मेरे साथ इसको समझते जाएंगे और इसको आप पढ़ेंगे। देखिए, फर्स्ट है PIN, पिन। क्या साउंड आ रहा है? पिन। आई का क्या साउंड आया? ई। PIN, पिन। TIN, टिन। TIN, टिन। BIN, बिन। FIN, फिन। देखो, इनका साउंड आ रहा है ना, IN इन, P और लग जाएगा तो पिन। TIN, टिन। BIN, बिन। FIN, फिन। देन ICE, आइस। ICE, आइस। PICE, पाइस। PICE, पाइस। DICE, डाइस। DICE, डाइस। HIT, देखिए IT का क्या साउंड आएगा? इट। देन HIT, हिट। HIT, हिट। KIT, किट। KIT, किट। SIT, सिट। BIT, बिट। ओके, तो आप सभी को ये साउंड्स पढ़ना है। ओके, नेक्स्ट पेज पे भी और दिए हैं, देखिए। LIP, लिप। ZIP, जिप। SIP, सिप। DIP, डिप। अब ICK का साउंड होता है बच्चों इक। CK का साउंड क्या आता है? क। तो I मतलब ई लगेगा तो इक हो जाएगा, तो KICK क्या होगा? किक। LICK, लिक। PICK, पिक। KING, किंग। जी का साउंड मैंने बताया था क्या होता है बच्चों? ग होता है, तो KING क्या होगा? किंग। RING, रिंग। SING, सिंग। ठीक है, अब यही आई के साउंड नीचे दिए हुए हैं, ये साउंड आपको रीड करना है। यहाँ कुछ एक्टिविटी है वो मैं कराऊंगी। देखिए, ड्रॉ लाइन्स एंड मैच द वर्ड्स दैट साउंड द सेम इन द एंड। हमें ये लाइन से साउंड्स को मैच करना है जो सेम साउंड के हैं, राइमिंग वर्ड्स हैं। जैसे यहाँ क्या लिखा है? PIN, पिन। अब इसका सेम साउंड का है? ये तो रिंग है, ये हिट है, ये टिन। ये इसका सेम साउंड है। देखो, लास्ट में सेम एंड हो रहा है ना, IN यहाँ पे भी है और IN यहाँ पे भी है। PIN, पिन। TIN, टिन। तो हम पिन को किससे मैच कर देंगे बच्चों? टिन से। ठीक है, सभी करेंगे। PIN, पिन को TIN, टिन से मैच कर देंगे। देन नेक्स्ट है KING, किंग। किंग जैसा कौन सा वर्ड दिख रहा है? ये है RING, रिंग। तो किंग को रिंग से मैच करेंगे। ठीक है, देन KICK, किक। LICK, लिक। ये दिख रहा है इसके जैसा? देखो, सेम एंड हो रहा है इनका। इसमें भी IC के पीछे है और इसमें भी IC के पीछे है, तो किक को लिक से मैच कर देंगे। देन KIT, किट। HIT, हिट। तो किट को किससे मैच करेंगे? हिट से। ओके, तो आपको इन सभी साउंड्स को मैच करना था। अब ये बोला है एनसर्किल द वर्ड विच डज नॉट राइम इन द बॉक्स। अब हमें वो वर्ड को एनसर्किल करना है जो राइमिंग में नहीं है, राइमिंग नहीं है। देखो, PICE, पाइस हो रहा है, RISE, राइज हो रहा है, और DICE, डाइस। तो ये दोनों में तो सेम एंडिंग हो रही है, लेकिन इसमें नहीं हो रही है, तो हम इसको सर्किल कर देंगे। अब देखिए, FAN, फैन। FIN, फिन। TIN, टिन। तो इन दोनों में सेम राइमिंग है, लेकिन इसमें नहीं है, तो इसको सर्किल करेंगे। देन HIT, हिट। HOT, हॉट। एंड BIT, बिट। इसकी राइमिंग अलग है, इसमें ये देखो, इसमें IT है, इसमें IT है, लेकिन इसमें OT है, तो ये डिफरेंट है, तो इसको सर्किल कर देंगे। देन KICK, किक। LIP, लिप। PICK, पिक। तो ICK, इन दोनों में आ रहा है, इसमें IP, ये अलग है, तो इसको एनसर्किल करेंगे। इसके बाद HILL, हिल। BELL, बेल। एंड MILL, मिल। तो इसमें ये BELL जो है वो ये डिफरेंट साउंड है। ये देखो, यहाँ ILL है, यहाँ भी ILL है, तो देन वी विल सर्किल द बेल। SIP, सिप। ZIP, जिप। ZAP, जैप। अब AP अलग जा रहा है, तो हम AP, इसको ZAP को सर्किल करेंगे।
नाउ RING रिंग, SING सिंग, SANG सैंग। तो ये दोनों सेम है, ये डिफरेंट है, तो इसको सर्किल करेंगे। ठीक है, तो सभी बच्चों को ये एक्सरसाइज का जो मैं पिक्चर भेजूंगी ये आपको अपनी वर्कबुक में कंप्लीट करना है, और आप सभी को ये दोनों पेजेस बहुत अच्छे से रीड करना है, जिससे आपको नेक्स्ट क्लास में रीडिंग में प्रॉब्लम नहीं आएगी। ओके, थैंक यू एवरीवन।